रोड है। आगे वाले कैमरे में दिखाऊंगा, बाकी वीडियो चलते वीडियो में कंटिन्यू बने रहे। गाइस देख सकते हैं अभी फ्रंट कैमरा में, ये है अपना मेन रोड। कुछ ही देर में उसमें रोड क्रॉस करेगी जो कि हाईवे रोड है। ट्रैक्टर का मजा ले रहे फुल। हाँ पहुँचने ही वाले हाईवे रोड मतलब। अब इधर देखते हैं लोग चोखा लोग को इधर देख सकते हैं। थोड़ा एक खेती कप आ गई है और अपना बैलेंस थोड़ा ख़राब होती है, चलती है फिर से। और अभी रोड मेन रोड हाईवे वाला चढ़ गए हैं, चलते हैं आगे की ओर। देखिए वीडियो मज़ा लीजिए, बताइएगा। ट्रैक्टर ड्राइवर को भी देख लीजिए, और इससे खतरनाक बाल कटवाया है। दोनों हीरो ने देखिए, और बाइक वाले ट्राली में देखिए बाइक है। अभी चलिए पेट्रोल टंकी पहुँचने वाले हैं यहाँ पे। अभी 2000 का डीजल डलवाएंगे, नहीं दिखाता हूँ आगे। से है ज्ञानी पेट्रोल पंप, जो आपका गोदा खाना क्षेत्र में आता है। पेट्रोल पंप पहुंच चुके हैं। ये 2000 का डीजल डलाएगा, इसके बाद और 2000 का डीजल डला रहा है। अभी देख सकते हैं उधर मीटर स्टार्ट हो जाएगा कुछ ही देर में। है हाँ निकाल यार, जाली को निकाल लिया जाता है। उसमें तक पहुंचाया थे मन के। उधर देख सकते हैं मीटर। टंकी के लिए उधर गाड़ी में आया है हिंदुस्तान पेट्रोलियम पंप, चला रहा है टंकी में लोड गाड़ी, मतलब डीजल और पेट्रोल दोनों। और आते जाते भाई लोग छनाए बड़े नहीं जाते, नहीं जाते। देख सकते हैं इतना बड़ा पेट्रोल पंप, मस्त झकास। 100 मीटर की दूरी इस पे पड़ेगा हम लोग के घर से, यहाँ से। और पैसा भी गिन रहे साहब, इसके बाद पर्ची निकलेगी और चलते हैं। पैसा देख सकते हैं, पर्ची निकल रही है। काट के टांगा में देगा। बिल निकल गया है नीचे वाला। देते हुए और अभी पेट्रोल पंप से कुछ देर में निकलने वाले हैं। चढ़िए गाइस। तो चलते हैं यहाँ से आगे। अब बैग निकाले पीछे से बैठ कर रहे हो। क्या खतरनाक दिख रहा है आज मौसम, बहुत सुंदर। मेरे साथ और पूरा गाड़ी घुमा कितनी कहाँ लोड करना है। चले गए, चलते हैं आगे। वीडियो में कंटिन्यू बने रहेगा। ट्रैक्टर का
तो देख सकते हैं अभी मेन रोड छोड़ के पखना खदान जा रहे हैं बोले तो क्रेशर गिट्टी लेने के लिए। रास्ता बहुत खराब है। देख सकते हैं गाड़ी को 2 नंबर में चला रहा है। देखिए लाइन देख सकते हैं सामने की ओर दिख रहा है क्रेशर। कुछ ही देर में हम लोग के ट्रैक्टर में अभी गिट्टी लोड कर देगी करेगा। आगे चलते हैं, वीडियो में कंटिन्यू बने रहें। देख सकते हैं साइड पत्थर है बड़ा बड़ा और रोड बहुत खराब। गाड़ी को बचा के चलाना है, इसका ड्राइवर करते हैं। लेकिन बुलडोजर भी पंचर है लग रहा है। जाके देखना पता चलेगा। हाँ जैसे भी आले नहीं आ रहे ये रहा 10 बच्चे का है और इधर और रहा बैंकर ऊपर में झंडा था। ये रहा मुंशी फायदा गाड़ी पंचर और सामने रेट से बात करते हैं कुछ लेट उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। हमारा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें। तो पूरा गिट्टी गिर चुका है, देख सकते हैं।